अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारक महमूद है। मैं सहसा आज़ाद कश्मीर से आया हूँ। मुझे तकरीबन 12-13 साल से कमर में मोरों की प्रॉब्लम थी। काफ़ी जगह से मैंने इलाज करवाया, फ़र्क नहीं पड़ा। फिर मुझे किसी ने ये जगह बताई है CPT कोरेप्रैक्टर। यहाँ पर मैं कल से आया हूँ, 6 सेशन मेरे आज मुकम्मल हो गए हैं। मैं अपने काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। जिस आदमी को भी इस किस्म की प्रॉब्लम हो वो यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ। बहुत अच्छा इलाज है ये, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा।